Hello students, I am Abhishek Saxena, your maths teacher. Today we are studying about rational numbers. There is the define of rational number. The number of the form P upon Q, where P and Q are integers, R and Q not equal 0 are called rational numbers. The numbers of form P upon Q. P upon Q ki form mein likhe jane wale number. Where P and Q are integers. Jahan P aur Q kya hain? Integers hain. Kya hain ye? Integers. Ye plus mein bhi ho sakte hain aur minus mein bhi ho sakte hain. And Q not equal 0. Aur Q 0 nahi ho sakta. R rational numbers. वो क्या कहलाते हैं? Rational numbers. Examples of rational numbers. First, each of the numbers 3 upon minus 4. 3 upon minus 4. 3 upon minus 4 is in the form of P upon Q. किस form में है? P upon Q के. और दोनों ही integer हैं. Minus 6 upon 17. Minus 8 upon minus 3. 2 upon 5 is a rational number because all of the numbers are in the form of P upon Q and both are integers. 0 is a rational number. 0 bhi ek rational number hota hai since we can write 0 is equal to 0 upon 1 kyunki 0 ko hum 0 upon 1 ki form mein likh sakte hain. Isliye isko bhi rational number bola jata hai. Third point, every natural number is a rational number. Jitne bhi natural numbers hote hain, natural number means counting numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, etc. Aage tak. Jitne bhi natural numbers hote hain, wo sabhi rational numbers hote hain. Kyun? Kyunki unke niche bhi hum 1 ko laga sakte hain. Isliye wo bhi P upon Q ki form mein likhe ja sakte hain. Isliye sare natural numbers rational numbers hote hain. Fourth point, every integer is a rational number. सारे integers, जितने भी integers होते हैं, वो सभी rational numbers होते हैं, क्योंकि उनके denominator में भी हम 1 का use कर सकते हैं. जैसे हमने लगाया 1 upon m upon 1, या हम minus 2 upon 1, minus 3 upon 1, हम इस तरीके से इनको लगा करके integers को rational numbers में convert कर सकते हैं, इसलिए सारे integers rational number होते हैं. Every fraction is a rational number. जितने भी fractions होते हैं, वो सभी rational number होते हैं. Rational number two types के होते हैं. Positive rational number और negative rational number. Positive rational number और negative rational number. तो positive rational number कौन से होते हैं? A rational number is said to be positive. एक rational number positive होगा if its numerator and denominator are either both negative or both positive. यदि rational number positive number कहलाएगा, कब? वो जब कहलाएगा जब उसके numerator और denominator दोनों ही same sign के होंगे, या तो वो दोनों ही positive हों या वो दोनों ही negative हों. जैसे इसने example में दिया हुआ है 5 upon 7, दोनों ही plus के हैं, तो इसलिए ये positive rational number है. Minus 13 upon minus 8, दोनों ही माइनस के आ गए, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो ये किसका बन गया? पॉजिटिव रेशनल नंबर. 17 अपॉन 9, दोनों ही पॉजिटिव हैं. यहां पर भी दोनों ही नेगेटिव हैं, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो 72 अपॉन 10, तो ये भी हमारा पॉजिटिव रेशनल. 36 अपॉन 63, ये भी हमारा पॉजिटिव है. क्यों? क्योंकि दोनों के साइन सेम है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के साइंस सेम है, इसलिए ये क्या है? पॉजिटिव रेशनल नंबर. नेक्स्ट आया नेगेटिव रेशनल नंबर. A rational number is said to be negative if its numerator and denominator are such that one of them is a positive integer and other is negative integer. Negative integers कौन से होते हैं? Negative rational number कौन से होते हैं? जिसमें numerator या denominator इन दोनों में से कोई सा भी एक minus का होगा. Means ये हुआ कि एक positive होगा और एक negative होगा. जैसे example में दिया हुआ है माइनस 3 अपॉन 5, न्यूमरेटर माइनस का है और डिनोमिनेटर प्लस का है, तो एक प्लस का हो गया एक माइनस का हो गया, दोनों के साइन सेम डिफरेंट हो गए,
तो ये बन गए निगेटिव रेशियल नंबर। इसी टाइप से थ्री न्यूमरेटर प्लस का है, डिनोमिनेटर माइनस फाइव निगेटिव है, एक प्लस का हो गया एक माइनस का हो गया, तो ये भी क्या हो गया निगेटिव रेशियल नंबर। सेम टाइप माइनस 18 अपॉन 7, माइनस 18 माइनस का है 7 प्लस का है इसलिए ये भी निगेटिव। इसी टाइप से 18 अपॉन माइनस 7, डिनोमिनेटर माइनस का और न्यूमरेटर प्लस का, तो इसलिए क्या है ये निगेटिव रेशियल नंबर। पॉजिटिव में दोनों में सेम साइन होते हैं और निगेटिव रेशियल नंबर में दोनों में डिफरेंट साइन होते हैं, एक प्लस का होगा एक माइनस का। ठीक, अब इसका हम एक एग्जांपल देखते हैं। इसमें दिया हुआ है एक्सप्रेस माइनस थ्री अपॉन फाइव। अब ये माइनस थ्री अपॉन फाइव, थ्री न्यूमरेटर माइनस का है और डिनोमिनेटर प्लस का है। एज ए रेशनल नंबर विद डिनोमिनेटर 20 और माइनस 30, इसको अब हम इस रेशनल नंबर को उस डिनोमिनेटर जिसका 20 होगा उस फॉर्म में रेशनल नंबर में कन्वर्ट करेंगे। कैसे, पहले हम लिखेंगे माइनस थ्री अपॉन फाइव, इसका डिनोमिनेटर कितना रखना है हमें 20, तो हमने यहां पर 20 लिख दिया। अब हमने माइनस थ्री अपॉन फाइव दोबारा से लिखा इसको, और इसमें हम देखेंगे हम किसकी मल्टीप्लाई करें जिससे कि 20 आ जाए, तो हमने 4 की मल्टीप्लाई करी, 4 5 जा 20, जब 4 की नीचे करी तो 4 की ही ऊपर कर दी माइनस 3 में, 3 4 जा 12, प्लस माइनस माइनस, तो हमारा न्यू नंबर कौन सा हो गया माइनस 12 अपॉन 20। सेकेंड पॉइंट में था माइनस 30, तो हमने माइनस 30 के लिए क्या करा, सेकेंड पॉइंट वही लिखा माइनस 3 अपॉन 5, इसको यहां लिखा माइनस 3 अपॉन 5 और इसके नीचे डिनोमिनेटर में लिख दिया माइनस 30, और यहां पर फिर से इसको एज इट इज लिख दिया माइनस 3 अपॉन 5 इंटू, अब हमने देखा किस नंबर की मल्टीप्लाई करें जिससे कि माइनस 30 आ जाए, तो हमने माइनस 6 की मल्टीप्लाई करी, माइनस 6 की मल्टीप्लाई जब 5 में करी तो 5 6 जा 30, प्लस माइनस माइनस, ऐसे ही माइनस 6 की ऊपर करी माइनस माइनस, प्लस 6 3 जा 18, तो न्यू नंबर बनकर हमारा आ गया 18 अपॉन माइनस 30 जिसका डिनोमिनेटर क्या है माइनस 30। तो इस तरीके से हमने ये इनके न्यू रेशनल नंबर फाइंड आउट कर लिए। इसके बाद हम इसमें देखेंगे इक्विवेलेंट रेशनल नंबर। इक्विवेलेंट रेशनल नंबर ये क्या होते हैं, टू रेशनल नंबर आर सेट टू बी इक्विवेलेंट इफ वन कैन बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम द अदर बाय मल्टीप्लाइंग और डिवाइडिंग इट्स न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय द सेम नॉन जीरो नंबर। यदि हम किसी भी रेशनल नंबर की रेशनल नंबर में के न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो उसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बन जाता है, और इक्विवेलेंट रेशनल नंबर को ही इक्वल बोलते हैं। इसका एक एग्जांपल देखेंगे। इसमें कहा गया है फोर रेशनल नंबर इक्विवेलेंट टू ईच ऑफ द रेशनल नंबर, हर एक के फोर फोर इक्विवेलेंट रेशनल नंबर निकालने हैं। तो हम कैसे निकालेंगे, पहले हमने लिखा थ्री अपॉन फोर, इसके फोर निकालने हैं तो इसको हमने फोर टाइम लिखा, वन टू और थ्री और ये फोर। अब हम यहां से मल्टीप्लाईज करना शुरू करेंगे टू की, तो पहले टू की करी हमने दोनों में, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, फिर थ्री की कर दी दोनों में, फिर फोर की कर दी, फिर हमने फाइव की कर दी, तो इस तरीके से फोर आ गई है हमारे, वन टू थ्री फोर, चार इक्विवेलेंट रेशनल नंबर आ गए। तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, इसके बाद थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा 12, 4 3 जा 12, 4 4 जा 16, 5 3 जा 15, 5 4 जा 20। तो इस तरीके से हमने चार इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड आउट कर लिए। इसी टाइप से सेकंड वाले का फाइंड आउट करेंगे 5 अपॉन माइनस 7, 5 अपॉन माइनस 7 को भी 4 टाइम लिखा, 1 2 3 4। अब इसमें भी ऐसे ही मल्टीप्लाई करनी शुरू करी, पहले 2 की करी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, फिर थ्री की कर दी, फिर फोर की कर दी, फिर हमने फाइव की कर दी। तो इस तरीके से जब हमने मल्टीप्लाई करी तो टू फाइव जा टेन, टू सेवन जा फोर्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री सेवन जा 21, प्लस माइनस माइनस, फोर फाइव जा 20, फोर सेवन जा 28, माइनस प्लस माइनस, फाइव फाइव जा 25, फाइव सेवन जा 35। तो इस तरीके से ये हमारे फोर इक्विवेलेंट रेशनल नंबर आ गए। ये जो इक्विवेलेंट रेशनल नंबर्स हैं वो किसके इक्वल हैं, फाइव अपॉन माइनस
सेवन के। यदि हमें किसी भी नंबर के जितने भी रेशनल नंबर निकालने को कहे, हम उतने ही उसमें उसमें मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे। यहां हमसे फोर की कही, फोर इक्विवेलेंट निकालने के लिए, तो पहले हमने टू की कर दी, फिर थ्री की कर दी, फिर फोर की कर दी, फिर फाइव की कर दी। यदि एक और पूछा जाता फाइव, तो हम फिर सिक्स की मल्टीप्लाई कर देते। इस तरीके से हम इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।